अस्सलाम वालेकुम। ये रियाज भाई है, इनका बैक पेन सटीका का प्रॉब्लम था और सांस की भी तकलीफ़ थी इनकी। अभी हमें क्या करें, फर्स्ट ट्रीटमेंट क्या करें, सांस के लिए करें, बाद में बैक पेन के लिए इनको सटीका का जो प्रॉब्लम था वो इलाज करे सो है। और इनसे पूछेंगे कैसा क्या लग रहा सो। रियाज भाई, अब भी और तुम्हारा पहले को क्या फ़र्क है? बहुत बहुत फर्क होगा। जब बैक पेन था तो मेरे बैक पेन से बहुत ही फर्क होगा। इसलिए और ये कितने दिन से था आपको बैक पेन? मुझे करीब से करीब अब 2 महीने से बहुत ज़्यादा हुआ है। तो डॉक्टर पास भी दिखलाया मैं, जी तो इलाज करे तो उन्होंने क्या बोले, हड्डी के डॉक्टर पास जाओ बोले। जी ये हड्डी के डॉक्टर पास जाओ करो बोले। इसीलिए तो मेरा दोस्त भी पैरोज है, उनके भैया के पास दोनों मूड करते हैं बोलने में। इधर आया, इधर आए एक ही दिन में मुझे 50% तो भी आराम लग रहा। चलो अल्हम्दुलिल्लाह। ज़रा हाथ दिखाओ। और वो बेल्ट पहनते थे, अभी कैसा लग रहा बेल्ट से बगैर? अब जो चलने के बाद में इसको बेल्ट का मुझे प्रॉब्लम तो अब मैं तो कंटिन्यू 1-8 दिन बेल्ट डालने को फिर रहा था। अभी तो काटो, अब चलने के बाद में मेरे को मालूम पड़ता है, महसूस होता बेल्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी। इंशाल्लाह नहीं पड़ेंगे वो भी। कहाँ है बेल्ट तुम्हारा? इधर है, पकड़ो। ये इनका बेल्ट था ना, अब 2 महीने से बेल्ट डाले को फिर रहे थे। अब इंशाल्लाह ये बेल्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती। और बेल्ट को तलाक ही देने का तुम्हें क्या बेल्ट पहले नहीं करने क्या नहीं, बेल्ट को तलाक दे छोड़ो। बेल्ट नहीं सो शुरू तुम्हें अब। चलो अच्छा, अल्लाह हाफिज़।